फ्रेंड्स हैप्पी मॉर्निंग, नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं एक डिसीज के ऊपर। इसको डिसीज भी कह सकते हैं फ्रेंड्स, या कि नेचुरल प्रोसेस भी कह सकते हैं। अगर ये लिमिट में रहे तो निश्चित तौर पे नेचुरल प्रोसेस है, और एक्सेस हो जाए तो इसको अपन डिसीज के तहत रखते हैं, जिसको अपन याबिंग बोलते हैं, जौहाई लेना या कि उबासी लेना कहा जाता है। अगर दिन में 2 4 5 बार तक है तो लगभग ठीक है। अगर इससे ज़्यादा हो रही है तो निश्चित तौर पे किसी न किसी डिसीज का ये इंडिकेशन भी कई बार हो सकता है फ्रेंड्स। या कि डाइजेस्टिव वीकनेस भी हो सकता है, नर्वस वीकनेस भी हो सकता है फ्रेंड्स। या कि आप ऐसा समझ सकते हैं कि एक्सेस खाना खाने के बाद भी हो सकता है, या कि प्रॉपर नींद ना लेना भी इसके कारण हो सकते हैं। डिटेल में हमने इसके ऊपर वीडियो भी बनाए हैं, और बेस्ट ट्रीटमेंट के ऊपर हमने बात किया है। बहुत ही चमत्कारी रेमडीज के ऊपर हमने बात किया है, जो कई पेशेंट को ठीक कर चुकी हैं। तो आप उसको जरूर देखें